नमस्कार दोस्तों, मैं आज कुछ नया लेकर आया हूँ। मॉडर्न कंपनी का जो एडजस्ट एलएस कफ सिरप है, ये बच्चों के लिए बहुत बढ़िया कफ सिरप है। ये जो कफ सिरप है मॉडर्न मेडिसिन्स प्राइवेट लिमिटेड के कंपनी द्वारा निर्मित है। दोस्तों, ये शुगर फ्री के कंटेंट में आता है। 100 ml का ये जो बॉटल है, ये बच्चे के लिए बहुत बढ़िया कफ सिरप है। इसका नाम एडजस्ट एलएस है। ये 99 रुपये में आता है। आपको 70 से 80 रुपये के अंदर मिल जाएगा। दोस्तों, इसका जो कंपोजिशन दिया गया है, लिबोसाल्टोबमल सल्फेट, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड एंड गुफेसन सिरप। दोस्तों, मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा तो मुझे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना। मेरा चैनल नया है, मुझे थोड़ा सपोर्ट करना। जय हिंद, भारत माता की जय।